بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم لوگوں نے اسٹارٹ کرنی ہے پی ایچ پی. پی ایچ پی اسٹینڈ فار کیا ہے؟ ہائپر ٹیکسٹ پری پروسیسر. بیسیکلی یہ ریورس ایکرونائم ہے. ریورس ایکرونائم کیا ہوتا ہے؟ جس میں کہ ایک چیز جو بعد والی ہے دو دفعہ ہے. یعنی بیسیکلی یہ بن کیا رہا ہے؟ پری پروسیسر, ہائپر ٹیکسٹ پری پروسیسر. تو اس کو نارملی جو ہم لوگ کہتے ہیں وہ پی ایچ پی اور ریورس ایکرونائم ہے ہمارے پاس. اور یہ کون سی لینگویج ہے؟ یہ ہمارے پاس سرور سائڈ لینگویج ہے. سرور سائڈ اسکرپٹنگ لینگویج لائک اے ایس پی. سرور سائڈ لینگویج ایسی لینگویج ہوتی ہے جو کہ ایگزیکیوٹ تو آپ کے سرور پہ ہونی ہے, لیکن اس کی آؤٹ پٹ آپ کو براؤزر میں آپ کے کلائنٹ سائٹ پہ ملے گی. اور اس میں جو ڈیٹا بیس استعمال ہوتے ہیں وہ بہت سارے ہیں. مائی سیکول, اوریکل, سائف بیس, سالڈ ہے, پوسٹ کیئر, ایس کیو ایل ہے, ایس کیو ایل سرور ہے. اور لیکن جو زیادہ پاپولر ہے, جو زیادہ استعمال ہوگا وہ کون سا ہے؟ مائی سیکول استعمال ہوتا ہے اس کے ساتھ. زیادہ پاپولر پی ایچ پی کے ساتھ یہی ہے. ریزن یہ ہے کہ یہ بہت عرصہ تک اوپن سورس ہے. آپ اس کو اوریکل نے آل دو کنٹریٹ کر لیا ہے, لیکن یہ کہ ابھی بھی یہ فری آف کاسٹ آپ کو اس کی سروسز مل جاتی ہیں. یہ فری ہے اس وجہ سے. اور پی ایچ پی بھی کیا ہے؟ اوپن سورس سافٹ ویئر ہے. یہ کسی کی پراپرٹی یا ملکیت نہیں ہے. اور اس کے پاپولر ہونے کی ریزن بھی یہی ہے کہ جب بھی آپ نے کوئی ویب سائٹ ڈیولپ کروانی ہوتی ہے تو ساتھ آپ اس ٹول کا بھی پے کرتے ہیں جس میں وہ بنائی جائے اور جس میں وہ بعد میں جا کے جہاں پہ رن ہونی ہے. تو پی ایچ پی ایک ایسی لینگویج ہے کہ جس میں آپ کو ٹول فری مل رہا ہے اور جہاں پہ آپ نے ہوسٹ کرنی ہے نارملی اس کی ہوسٹنگ بھی فری ہو جاتی ہے. جو ڈیٹا بیس ہے وہ بھی ساتھ فری ہے. تو پاپولر ہونے کی وجہ یا کہہ لیں کہ ورلڈ پہ 70-80% جو ویب سائٹس بن رہی ہیں, اسمارٹ اسکیل جو ویب سائٹس ہیں, وہ ساری کی ساری پی ایچ پی میں بن رہی ہیں. اور یہ فری آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اور پی ایچ پی میں نارملی ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ پی ایچ پی میں پیور پی ایچ پی کا کوڈ بھی لکھ سکتے ہیں. یہ فلی آبجیکٹ اورینٹیڈ کو سپورٹیڈ ہے, لیکن یہ کہ اس کو ہم ایچ ٹی ایم ایل کے پیج کے اندر امبیڈ بھی کر سکتے ہیں. نارملی جو فائل ہم لوگ سیو کریں گے ڈاٹ پی ایچ پی سے کریں گے. پی ایچ پی اب 5 آر یا پی ایچ پی 3 کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں. پی ایچ ایچ ٹی ایم ایل اتنی زیادہ پاپولر نہیں ہے, لیکن جو زیادہ پاپولر اس کی ایکسٹینشن ہے وہ ہے ڈاٹ پی ایچ پی. اچھا جی, مائی سیکول کیا ہے؟ مائی سیکول بیسیکلی ڈیٹا بیس سرور ہے. اور یہ کہ اسمال سے لارج اپلیکیشن تک کے لیے یہ آئی ڈیل ہے. اور اس کو اس میں یہ جو ہے مائی سیکول ڈاٹا بیس ہے وہ اسٹینڈرڈ ایس کیو ایل اسٹرکچر کیوری لینگویج جو ہے اس کو فلی سپورٹ کرتا ہے. فل سپورٹ ہے اس کی. اور یہ اس کا یہ کہ مائی جو سیکول ہے وہ نمبر آف پلیٹ فارم پہ یعنی ونڈو پہ بھی چل جائے گا, لینکس پہ بھی, یونکس پہ بھی, سلاریس پہ بھی, سب پہ یہ چل جاتا ہے. اور یہ فری صاحب آج اس کو پرچیز کر لیا ہے کچھ اس کی, یعنی ایک ورژن کو اوریکل نے پرچیز کر لیا ہے, لیکن ابھی بھی آپ کو یہ فری میں آپ ڈاؤن لوڈ کر کے اس کو انسٹال کر سکتے ہیں. اچھا, پی ایچ پی کے پاپولر ہونے کی ریزن ایک تو میں نے بتایا کہ یہ فری آف کاسٹ ہے. دوسرا یہ کہ ملٹیپل پلیٹ فارم پہ, ونڈوز پہ, لینکس پہ, یونکس پہ, سن سولارس پہ, سب پہ یہ چلتی ہے. اور جو زیادہ پاپولر اس کے ساتھ یعنی سرورس یوز ہوتے ہیں وہ اپاچی آئی اے ایس زیادہ پاپولر ہے. اس کے علاوہ باقی سرور پہ بھی اس کو ہم لوگ کنفیگر کر سکتے ہیں. تو اس کی آفیشیل ویب سائٹ ہے وہ www.php.net ہے. وہاں سے آپ اس کو جو اس کا لیٹسٹ ورژن ہوگا یا اس پہ جو انہانسمنٹ ہوئی ہے وہ آپ وہاں سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اور یہ جسٹ لائک پی ایچ پی ہم لوگ کہہ دیتے ہیں کہ یہ سی کا, پرل کا اور جاوا کا کمبینیشن ہے. یعنی اگر سی سمپل آپ کو سی پلس پلس آتی ہے, ساروں کو سنٹیکس اس میں ملا کے اس کا جو سنٹیکس ہے وہ جسٹ لائک سی جاوا کہہ لیں, جو آپ دو لینگویجز پڑھ چکی ہیں اس سے ملتا جلتا ہے. پرل کا بھی اسی طرح کا ہے. تو یہ تینوں کا کہہ لیں گے کمبینیشن ہے, فلیور ہے جو کہ پی ایچ پی میں ہے. جو ہم لوگ نارملی اس میں سرور یوز کریں گے ویمپ 2.2 آگے سم تھنگ اس کا, اور سب ورژن بھی ہوں گے. ویمپ اسٹینڈ فار, ویمپ میں ڈبلیو ہے. ڈبلیو آپ یوز کریں گے یعنی ڈبلیو مین کیا ہے؟ ونڈوز. ایس پی پہ بھی ہو سکتا ہے, وسٹا پہ, 7 پہ. اس میں جو اے ہے وہ اپاچی کے لیے ہے, اور اپاچی اس میں ہمارے پاس 2.2.21 ورژن ہے. مائی سیکول ایم فار مائی سیکول ہے 5.5.20 کا ورژن ہے. اور پی کیا ہے؟
पी एच पी माई एडमिन, ये बेसिकली ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है जिसको आप लोग यूज़ करते हुए डाटा बेस क्रिएट भी कर सकते हैं, क्यूरी रन भी कर सकते हैं, इम्पोर्ट एक्सपोर्ट कर सकते हैं ग्राफिकली। इस पर आपको कमांड जो एस क्यू एल की हैं क्यूरीज वो लिखनी नहीं पड़ेंगी, ऐसा चाहे आपको यानी वहाँ से ग्राफिकली आपको सारी सपोर्ट है। और इस पर जो रैम में 2x डीबग, इसका डीबगर है एस क्यू एल बटी भी आपका पी एच पी माई एडमिन की तरह का है, लेकिन हम जो ऊपर वाली चीज़ें हैं मेनली फोकस उन पर करें। अपाची वेब सर्वर है, वेब सर्वर है यानी जो कि सर्वर साइड पे आपने जो कोड एग्जीक्यूट करना है इस पे रन होगा। हाँ, आई ए एस है जिस तरह से इंटरनेट इंफॉर्मेशन सर्विसेज है, वो भी एक वेब सर्वर है, वो बेसिकली माइक्रोसॉफ्ट की मिल्कियत है, अपाची कॉर्पोरेशन की मिल्कियत है। तो जब भी आपने वेबसाइट होस्ट करनी होगी जहाँ पे सर्वर, यानी आप सिंपली इसको डबल क्लिक करके ब्राउज़र में इसका आउटपुट नहीं दे सकते, आपने जो भी वेब पेजेस बनाने हैं पी एच पी के वो हमेशा आपने सर्वर के किसी फोल्डर में www का फोल्डर होता है उसमें रख के वैम के केस में वहाँ से आपने चलाने। तो अभी मैं इसका सारा प्रोसीजर या स्टेप्स आप लोगों को बताऊँगा, आप पहले थोड़ी सी इसकी थ्योरी गो थ्रू कर लें फिर इसका प्रैक्टिकल एस्पेक्ट की तरफ आते हैं। अच्छा, ये पी एच पी का जो बेसिक सिंटैक्स या कोड होगा जो आप लोग लिखेंगे, तो जो इसका टैग स्टार्टिंग होगा क्वेश्चन मार्क, आप एंगल ब्रैकेट के साथ यूज़ करेंगे और साथ पी एच पी लिखेंगे सिंपली। इसके अलावा भी इसके और स्क्रिप्ट लिख सकते हैं आप लोग, स्क्रिप्ट का टैग भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा जो पॉपुलर है वो ये जो आपको ऊपर अप्रोच नज़र आ रही है सामने, यही वाली अप्रोच ज़्यादा पॉपुलर है। बाकी ये कि पी एच पी के ज़रिए से आप लोग इसकी एक हम लोग यूज़ करेंगे फंक्शन भी है वो, और इको उसके ज़रिए से आप क्या कर सकते हैं पूरे का पूरा HTML का कोई भी टैग अंदर लिख के उसको एग्जीक्यूट करवा सकते हैं। थोड़ा सा सिंटैक्स लिखा हुआ आप लोगों को नज़र आ रहा है, लेकिन इसको हम एक्चुअली कैसे ये एग्जीक्यूट हो या कैसे चलेगा इसको अभी हम आगे लेके चलते हैं। अभी हम लोग सिंपली इसकी इंस्टॉलेशन की तरफ आ जाते हैं और उसके बाद फिर आगे गो थ्रू करेंगे, ठीक है। जो आपको मैंने डाटा दिया है उसमें बेसिकली एक वेब सर्वर होगा, ये 32-bit के लिए है। जो लोग विंडोज़ 7 यूज़ कर रहे हैं तो वो चाहे 64-bit है या 32-bit है, ये वाली फाइल साथ अगर आपके वेब सर्वर रन ना हो तो ये ज़रूर आप लोगों ने क्या करना है इसको साथ इंस्टॉल करें। मैं इंस्टॉल करने लगा हूँ, कोशिश करें कि आप लोग इसको हैबिट बना लें कि इसको आप डी ड्राइव पे इंस्टॉल करें, ताकि कभी आपकी विंडो अगर करप्ट भी होती है तो ये कोई प्रॉब्लम ना है, जो आपका फाइल्स हैं या डाटा है वो सारे का सारा सेव रहे। कोई भी ऑप्शन मैं चेंज नहीं कर रहा, जस्ट डिफ़ॉल्ट सारे सेट रख रहा हूँ और इंस्टॉल कर रहा हूँ। एक आपको समटाइम्स एक डायलॉग बॉक्स आएगा जिसमें वो एक्सप्लोरर का पास पूछेगा, तो आपने जो डिफ़ॉल्ट है वही रहने देना, चेंज नहीं करना। अब इसको मैं जब इंस्टॉल करूँगा, ये सारा इंस्टॉल होगा तो ये डी ड्राइव पे मेरे पास इंस्टॉल हो जाएगा, तो मैं डी पे कर रहा हूँ। अगर आपसे कोई डिफ़ॉल्ट लॉगिन नेम वगैरह पूछे तो जो डिफ़ॉल्ट में आ रहा वही रखना आपने, कोई चेंज नहीं करना। चेंज करेंगे तो कनेक्टिविटी में समटाइम्स मसला आएगा, प्रॉब्लम आएगा, तो उससे बचने के लिए आपने इसमें कोई चेंजिंग नहीं करनी, ताकि जब बाद में मसला आए तो उसको इजीली सॉल्व किया जा सके। अच्छा, जो लोग 7 यूज़ करेंगे अव्वल तो अगर चल जाए तो अच्छी बात है, अगर नहीं चलेगा तो आपने ये x86 वाली फाइल भी अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल कर लेंगे साथ, ठीक है। ये ऑप्शन आ रहा है जी लोकल होस्ट रखना है आपने, SMTP और ईमेल वगैरह, यहाँ पे मैं कुछ भी चेंज नहीं कर रहा, और लास्ट में मैं क्या कर रहा हूँ सर्वर को यहाँ पे लॉन्च कर रहा हूँ। अच्छा, जब ये लॉन्च होगा तो इस जगह पे आपको रेड अभी इसका कलर नज़र आ रहा है, फिर ये ऑरेंज होगा, फिर ग्रीन होगा। अगर तो ये ग्रीन हो जाता तो वेल एंड गुड, अगर ग्रीन नहीं होता तो इसका मतलब ये है कहीं ना कहीं मसला है आपका। हाँ, और ये कि आपने ये देख रहा है कि इसके साथ कभी भी आपका स्काइप मैसेंजर
ना ही लॉग इन हो, ना ही यहाँ पे लॉग ऑफ की फॉर्म में भी पड़ा हो, इसको आप क्या करें, एग्जिट करवा लें। क्यों? क्योंकि अपाची सर्वर और ये जो स्काई मैसेंजर आप पोर्ट 80 यूज़ करते हैं दोनों, उनमें कंफ्लिक्ट आ जाता है। जब एक दफ़ा रन हो जाए, चल जाए, तो उसके बाद चाहे आप लोग स्काई मैसेंजर को, स्काई को यूज़ कर लें तो कोई मसला नहीं है, लेकिन जब आप रन कर रहे हो तो इसको आप एग्ज़िट कर दें यहाँ से, बिल्कुल किसी भी जगह पे ना पड़ा हो। अच्छा, अगर आपका यहाँ पे पहली दफ़ा नहीं होता तो एक तो ये कि यहाँ पे आपने ये देखना कि यहाँ पे पुट ऑफलाइन हो, यानी आप यहाँ ऑनलाइन लिखा हुआ होगा, इसको क्लिक कर दें, ऑनलाइन कर दें, एक चीज़ चेक कर लें। दूसरा ये चेक कर लें कि अगर माई सीक्वल में आते हैं आप लोग, आने के बाद सर्विसेज में आए, ये एक तो सर्विस इंस्टॉल होनी चाहिए और रन हो रही हो। अगर रन नहीं हो रही या इंस्टॉल नहीं है तो पहले इसको इंस्टॉल कर लें, अलाउ करवाएं। एक ये चेक करनी है, एक आपने ये भी चेक करनी है कि अपाची का भी इसी तरह से कि अगर तो सर्विस इंस्टॉल है तो ये रन में हो या ये रन हो रही है, वरना आप क्या करें, पहले सर्विस को इंस्टॉल करें, आपके पास कुछ इस तरह की विंडो आएगी और आप एंटर दबा दें तो आपकी ये सर्विस इंस्टॉल हो जाएगी। उसके बाद अगला काम ये सारे करने के बाद एक दफ़ा क्या करें, रीस्टार्ट आल सर्विसेज कर लें, ताकि अगर कोई मसला प्रॉब्लम था पुट ऑनलाइन आप लोगों ने होना चाहिए, आप ऑफलाइन आ रहा हो, ऑफलाइन मतलब जी तो ऑनलाइन चल रहा है आपका, अगर वहाँ पे अभी ऑनलाइन आपको लिखा आ रहा है, आपका रन हो रहा है। अच्छा, अब अगर आपका ये चल गया है, यहाँ पे क्लिक करें, क्लिक मीन आपका लेफ्ट क्लिक, और लोकल होस्ट पे अगर क्लिक करें, और क्लिक करने के बाद आपको जो भी डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र है अगर तो उसमें ये आउटपुट आ जाती है, इसका मतलब ये है कि आपका वाकई प्रॉपरली इंस्टॉल हो गया और रन हो रहा है। अगर इस तरह में नहीं आती तो अभी फॉर द सेक ऑफ चेकिंग यहाँ पे एक आई पी डैश 127.0.0.1 ये भी बेसिकली लूपबैक एड्रेस होता है, लोकल पीसी का ही होता है, ये भी लिख के देखेंगे तो यही आउटपुट आना चाहिए। ये दोनों चेक कर लें, अगर इन दोनों से आपकी आउटपुट आ रही है तो इसका मतलब ये कि आपका वेब सर्वर प्रॉपरली इंस्टॉल हो गया है। अगर नहीं आ रही तो कुछ कहीं ना कहीं कोई मसला है, वो मसला फिर हम निकालेंगे। चले मैं ये बताता हूँ। अच्छा, एक और काम सेम ये एक और चीज़ भी साथ चेक कर लें कि पी एच पी माई एडमिन पे सेकेंड लिंक पर जब क्लिक करते हैं तो अगर तो ये फॉरबिडन आ जाता है, क्या आ रहा, देखिए लिखा हुआ फॉरबिडन, तो एक चेंज में जाके करूँगा तो ये दोनों मसले हल हो जाएंगे। ठीक है, क्या करना है, आप लोगों ने इंस्टॉल कहाँ पे किया था, डी ड्राइव में, डी ड्राइव में वैब का फोल्डर बना हुआ होगा एक, ठीक है, वैब के फोल्डर के अंदर ऊपर सबसे टॉप पे फोल्ड होगा एलियस का, ठीक है, इस पर जो सबसे पहली फाइल है पी एच पी माई एडमिन वाली, इसको आप क्या करें, ओपन कर लें नोट पैड के ज़रिए से, और इसमें आप सबसे बॉटम में चले जाएँ, सबसे बॉटम में लास्ट में, ठीक है, डायरेक्टरी से ऊपर एक लिखा हुआ आ रहा होगा अलाउ फ्राम ये 127 आईपी डैश, तो यहाँ आपने क्या करना है, ऑल कर देना, एक काम ये करना है। दूसरा इससे ऊपर वाली लाइन जो है, दूसरा लास्ट में यहाँ पे ये लिखा होता है 127 आईपी डैश लिखा हो तो आईपी डैश को हटा के ऑल कर देना है। दूसरा ये कि डिनाय फ्राम आल जो लिखा हुआ है आप इस लाइन को उड़ा देना, यानी ऊपर वाली लाइन को उड़ाना है और अलाउ फ्राम आल आपने क्लिक कर दे लिख देना कि आप पहले सिर्फ आई पी डेस्क 27 वाला उसको ख़त्म करके ये करके फाइल को सेव कर दें। इतनी चेंजेस करने के बाद आप क्या करें, इसको दोबारा से क्या करें, वेब सर्वर को रीस्टार्ट आल सर्विसेज कर दें, और अब रीस्टार्ट करने के बाद जब आप ग्रीन हो जाता है, अब मैं पी एच पी माई एडमिन पर क्लिक करता हूँ तो मेरे पास जो इसका ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है पी एच पी माई एडमिन का वो डिस्प्ले हो जाएगा, कुछ इस तरह का आ जाएगा। यानी अगर ये मसला है, ये चेंज करने के बाद आपके ये दोनों प्रॉब्लम हल हो जाने चाहिए। अच्छा, आपने ये ज़रूर चेक कर लेना कि आपका सर्वर यहाँ पे, यानी आपने इसको पुट ऑनलाइन किया हो तो ऑनलाइन करने के बाद यहाँ ऑफलाइन लिखा हुआ आ रहा होगा, इसका मतलब ये कि आपका सर्वर भी ऑनलाइन है, वरना सारे काम करने के बाद भी मे भी आपका लोकल होस्ट इस तरह की आउटपुट ना दे। अच्छा, अब हम लोगों ने क्या करना है, हम लोगों ने कुछ कोड लिखना है पी एच पी का, यानी स्टार्टिंग कर रहे हैं तो हम लोग
रिव्यूअर में ही लिख लेते हैं हम लोग, अच्छा सिंगल जिस तरह से हम लोग सी में या जावा में सिंगल लाइन कमेंट्स किससे देते थे, डबल फॉरवर्ड स्लैश से, सिंगल लाइन कमेंट्स इसी में भी उस तरह से ही है। अगर मल्टी लाइन देने हैं तो फॉरवर्ड स्लैश और स्टैरिक यूज करते थे, और जब एंड करना हो तो स्टैरिक और फॉरवर्ड स्लैश के यूज करते थे। तो ये मल्टी लाइन कमेंट्स अगर आपने देने हो तो इसका सिंटैक्स भी वही सेम है। कुछ हम लोगों ने कहा था कि जो आपने पी एच पी का कोड लिखना है उसके लिए स्टार्टिंग टैग क्या होगा, एंगल ब्रैकेट लेस देन बी जिसे आप लोग बोलते हैं, वो क्वेश्चन मार्क पी एच पी, एक सिंटैक्स ये है। इसके अलावा भी कुछ सिंटैक्स हैं, मैं यहीं पे लिख देता हूँ। एक सिंटैक्स ये वाला भी है, ये स्टार्टिंग है और ये एंडिंग है, ये जो भी मैंने लिखना, बल्कि एक नई स्लाइड पर लिखते हैं। और दूसरा आप लोग स्क्रिप्ट और उसके बाद लैंग्वेज इज इक्वल टू पीएचपी, और जहां एंड करना आप लोगों ने वहां पे जाके फॉरवर्ड स्लैश स्क्रिप्ट ये भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ सेटिंग करनी पड़ेगी सर्वर में, ये जो हमारे पास एएसपी का सिंटैक्स है ये वाली सेटिंग भी कर सकते हैं, ये सर्वर में आप लोग को जाके कुछ सेटिंग करेंगे तो फिर आएगा। लेकिन ज़्यादा जो पॉपुलर है, जो सबसे पहले मैंने आपको बताई थी क्या है, हमारे पास क्वेश्चन मार्क पी एच पी स्टार्ट में लिखना है, एंड में सिर्फ क्वेश्चन मार्क और ग्रेटर देन का सिंबल, तो ये वाला जो कह लेंगे हमारा स्टाइल है ये ज़्यादा पॉपुलर है, यही आप लोगों को ज़्यादा मिलेगा, तो हम इसी को फॉलो करेंगे, इसी को लेकर चलेंगे। चलिए हम क्या कर रहे हैं, मैंने ड्रीमवीवर को ओपन किया है, ओपन करने के बाद यहाँ से मैं क्या कर रहा हूँ पी एच पी की एक फाइल ले रहा हूँ, इसमें हम लोग कोड करेंगे। अब इसमें जो भी कोड करना है हम लोगों ने बॉडी के टैग के अंदर करना है, सबसे पहले लेस देन क्वेश्चन मार्क और बिल्कुल साथ पी एच पी, स्पेस नहीं देनी, आप स्पेस देंगे तो एरर आ जाएगा आपको, यानी इस क्वेश्चन मार्क और पी एच पी के दरमियान। और उसके बाद मैं क्या कर रहा हूँ, इको डबल कोट स्टार्ट किए मैंने और बंद भी किए, मैं यहाँ लिखता हूँ जी वेलकम टू पी एच पी प्रोग्राम, ठीक है। और इस पेज को मैं सेव करूँगा क्योंकि मैंने पी एच पी सेलेक्ट किया था, और इसको आपने सेव कहाँ पे करना है, सेव आपने डिफ़ॉल्ट का जो जहाँ भी वैप इंस्टॉल किया है, तो मैंने डी ड्राइव पे किया था, वहीं पे मैं जा रहा हूँ वैप, वैप के अंदर एक फोल्डर होगा आपका www का, ठीक है। www के फोल्डर के अंदर हैबिट ये बना लें कि अपना एक फोल्डर बना लें अपने नाम का, सेम मैं अपने नाम के चले बना लेता हूँ, वही के नाम का मैंने फोल्डर बनाया, और इस फोल्डर के अंदर मैं कह देता हूँ जी इस फाइल का नाम है जी test.php के नाम से सेव कर देता हूँ मैं। अब मैं जब दोबारा यहाँ पे जाता हूँ लोकल होस्ट पे या ब्राउज़र में, तो अगर मैंने अपना फोल्डर बनाया होगा या जितने भी मेरे फोल्डर बने हुए होंगे, तो योर प्रोजेक्ट के अंदर जहाँ पे योर प्रोजेक्ट लिखे होंगे यहाँ पे वो वाले फोल्डर नेम सारे आ रहे होंगे। मैंने अभी क्या बनाया था, वहीद बनाया था, यहाँ पे आ गया, और इस पर ये टेस्ट एक फाइल .php पड़ी है, इस पर क्लिक करूँगा तो जो मैंने लाइन लिखी थी इको में वेलकम टू PHP प्रोग्रामिंग वो यहाँ पर लिखी हुई आ गई है। या अगर आपको पाथ याद आ जाता तो जो भी आपका नाम था फाइल का नाम .php लिखेंगे तो ये एग्जीक्यूट हो जानी चाहिए, रन हो जानी चाहिए। ये सिंपल एक आउटपुट थी। अगर मैं ये चाह रहा हूँ, यानी मैंने कुछ और भी राइट डाउन करना है, चलें इस इको के अंदर मैं क्या कर सकता हूँ, HTML के सारे टैग इस्तेमाल कर सकता हूँ। हम लोगों ने H1 का टैग पढ़ा था ना, अब मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पे H1 का टैग इको के अंदर इस्तेमाल कर रहा हूँ, ताकि थोड़ा सा आप लोगों को पता भी चल जाए, और इस वाले पेज को मैं रीलोड करवाता हूँ तो वही वाली लाइन लेकिन H1 के टैग के साथ भी यहाँ पे इको के अंदर आ गई।
अच्छा प्रिंटिंग के लिए यानी वेब पेज पे प्रिंटिंग के लिए आप लोग इको और प्रिंट ऐप तीन हम लोग सिंटैक्स यूज़ करते हैं। प्रिंट और इको का कंपैरिजन हम लोग करते हैं लेकिन डिफरेंट फोरम्स पे ये कहा गया है कि जो इको है वो प्रिंट से 20 टाइम फास्टर है, तो ज़्यादा रिकमेंडेड आपका इको है। प्रिंट भी यूज़ करना चाहिए तो आप कर सकते हैं। प्रिंट ऐप फॉर्मेटेड प्रिंटिंग के लिए है कि अगर आपने कोई टेक्स्ट लिखा आप ये चाह रहे हैं कि मतलब 37.0003 आ जाए, कुछ इस तरह की फॉर्मेटिंग करना चाह रहे हैं, लिखने से नंबर से पहले 2-3 जीरो लाना चाह रहे हैं, तो इस तरह की अगर आपने प्रिंटिंग करनी है तो फिर उसके लिए प्रिंट ऐप हम लोग फॉर्मेटेड प्रिंटिंग करनी है तो उसके लिए प्रिंट ऐप यूज़ करते हैं। अच्छा पीएचपी में अगर हम लोगों ने वेरिएबल डिक्लेयर करने हो तो डाटा टाइप वैसे तो इसमें है हमारे पास सारी है, लेकिन वेरिएबल डिक्लेयर करने का जो बेसिक सिंटैक्स का तरीका क्या है, जब भी आपने पीएचपी में कोई वेरिएबल डिक्लेयर करना हो सबसे पहले स्टार्ट में लगाएंगे डॉलर साइन, ठीक है। ये जब भी यूज़ करना है, डिक्लेयर करना है, इनिशियलाइज करना है, सब में क्या लगाना है आप लोगों ने डॉलर साइन। आगे मैं कोई भी नाम लिखे, मतलब मैं कहता हूँ जी माई वार एक मैंने वेरिएबल लिया है, आप इस पर आप जो भी डाटा स्टोर करते जाएंगे उसकी टाइप वही होती जाएगी। मतलब मैं कहता हूँ जी डॉलर साइन माई जो वार था, अगर तो इसमें मैं स्टोर करता हूँ 10, अब इसकी इम्प्लिसिटी डाटा टाइप क्या होगी, इंटीजर होगी। और अगर इसको मैंने प्रिंट भी साथ करवाना हो, चले मैं अभी अभी आपको चेक भी करवा देता हूँ, इतना मैं कोड यहाँ से लेता हूँ और डबल कोट के अंदर ही मैं क्या लिखूँगा डॉलर साइन माई वी ए आर, या थोड़ी स्पेस दे देते हैं और इसको मैं क्लोज करके सेमी कॉलन लगा देता हूँ। अच्छा जी, अब मैं इतने लाइनों को दोबारा से दो लाइनों को कॉपी कर रहा हूँ और दो दफ़ा पेस्ट कर रहा हूँ। आप भी मैंने वार में कहा जी 10 नहीं रखना, मैंने क्या रखना है, इसमें लिखना है अपना नाम लिख देता हूँ जी वहीद अनवर। वेरिएबल देखे वही है, थोड़ा सा मैं और काम करता हूँ, यहाँ पे br का टैग भी यूज़ कर लूँ ताकि हर दफ़ा आउटपुट जो है वो एक नई लाइन पर ही आए। और अब दूसरी दवा मैंने क्या स्टोर कर दी, इसमें स्ट्रिंग स्टोर कर दी। तीसरी दवा मैं कहता हूँ 10.23.456 क्या डबल या फ्लोटिंग पॉइंट इसमें स्टोर कर दिया मैंने। अब हम चेक करते हैं कि ये की वेरिएबल है, फर्स्ट में इसमें 10 स्टोर है, फिर नाम स्टोर है, फिर फ्लोटिंग पॉइंट स्टोर है, देखते हैं थे हमारे पास आउटपुट क्या आती है। इसमें भी ज़रा br यूज़ कर लेता हूँ, ये भी नहीं जानते चला जाए, मैं इसको रीलोड करवाता हूँ। तो पहली दफ़ा क्या आया जी 10 आया इंटीजर थी, दूसरी दफ़ा स्ट्रिंग आ गई, तीसरी दफ़ा फ्लोटिंग पॉइंट आ गया और आगे कंटिन्यू होगा। वेरिएबल में जो आप डाटा स्टोर करेंगे इम्प्लिसिटी उसकी वही टाइप हो जाएगी। वेरिएबल डिक्लेयर करने के रूल वही सी वाले हैं या जावा वाले हैं कि आप लोग वेरिएबल क्या करते हैं, कभी भी नंबर से स्टार्ट नहीं कर सकते। वेरिएबल के दरमियान में आप लोग किस तरह से स्पेस के लिए नहीं दे सकते, देनी है तो क्या करेंगे आप लोग अंडरस्कोर यूज़ करेंगे, ठीक है। बाकी वेरिएबल डिक्लेयर करना हो तो आप कैमल राइटिंग जिसे बोलते हैं हम लोग, यानी कि पहला करेक्टर बड़ा और उसके बाद अगर कोई सेकंड वर्ड आ रहा है उसका पहला करेक्टर बड़ा, इस तरह की आप सिंटैक्स यूज़ कर सकते हैं या अंडरस्कोर यूज़ कर सकते हैं। बाकी कोई भी स्पेशल सिंबल या करेक्टर मास वाई डॉलर साइन स्टार्ट में और अंडरस्कोर दरमियान में, इसके अलावा आप यानी परसेंटेज साइन फॉरवर्ड स्लैश या इस तरह की कोई भी चीज़ वेरिएबल के नेम डिक्लेयर करते हुए इस्तेमाल नहीं करेंगे। ये जो सी वाले रूल हैं आप लोगों ने माशाल्लाह पढ़े होंगे सारे के सारे वही हैं, वो आपने वही फॉलो करने। तो आज का लेक्चर यहीं पे कंक्लूड करते हैं। ओके जी, टेक केयर, अल्लाह।